हेलो मिस्टर संतोष। मैंने आपके लिए बड़े ही प्यार से शायरी के कुछ अल्फाज लिखे हैं। अगर शायरी की एक भी लाइन अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शायरी को शुरू करते हैं बिना समय को गवाए। मेरी जज्बात मेरी पहचान है वो, मेरी जुस्तजू मेरी शान है वो। संतोष जी गौर फरमाइएगा कि मेरी जज्बात मेरी पहचान है वो, मेरी जुस्तजू मेरी शान है वो। लोग कहते हूँ भुला दो उसे, कि लोग कहते हैं भुला दो उसे, पर कैसे भुला दूँ यारो। मेरे सीने में धड़कती जान है वो, धड़कती जान है वो। संतोष जी, ये शायरी आपको कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर शायरी की एक भी लाइन अच्छा थोड़ा सा भी लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू संतोष जी, थैंक यू सो मच।